नवगछिया रेलवे फाटक बना है जानलेवा, कर रहा किसी बड़ी दुर्घटना का इंतजार। जी हां, नवगछिया के मदन अहिल्या महिला महाविद्यालय के समीप स्थित रेलवे फाटक किसी बड़ी दुर्घटना का इंतजार कर रहा है। ज्ञात हो कि नवगछिया NH31 मकनपुर चौक से अनुमंडलीय अस्पताल, आदर्श थाना व बाजार जाने वाली सड़क पर स्थित रेलवे केबिन जानलेवा बन गया है। लगातार रेक पॉइंट पर जाने वाली ओवरलोड गाड़ी से जहां पूरी तरह से जाम लगी रहती है, वहीं रेलवे केबिन के समीप समय पर फाटक न लगना, लॉकिंग प्रॉब्लम होना व फाटक में गड़बड़ी के कारण एक बड़ा हादसा का आमंत्रण दे रहा है। बताते चलें कि इसी बाबत गुरुवार की दोपहर भी एक ट्रेन गुजर रही थी। ट्रेन आने ही वाली थी कि अचानक फाटक ने काम करना बंद कर दिया। वहीं लोगों की भीड़ और वाहनों की लंबी कतार में दोनों तरफ पटरी पर लोगों की गाड़ियां रुकी रही। एक फाटक बंद हुआ तो दूसरा फाटक खुला ही रह गया। इसी बीच गेटमैन ने अपनी सूझबूझ से लाल झंडी लगाकर सबसे पहले ट्रेन को रुकवा दी। उसके बाद एक गेट को लॉक कर झंडी दिखाकर गाड़ी पास कराई। गौरतलब हो कि लगातार रेक पॉइंट पर माल लोडिंग के कारण दिन भर रेलवे रेक पॉइंट से मकनपुर चौक तक भीषण जाम लगा रहता है। इसी बीच रेलवे क्रॉसिंग पर वाहनों की लंबी कतार लगी रहती है, जिससे फाटक उक्त समय पर नहीं लग पाता है और किसी बड़ी दुर्घटना का इंतजार कर रहा होता है। वहीं मालूम हो कि मौके पर किसी तरह के कोई पुलिस बल की भी प्रतिनियुक्ति नहीं की गई है। लोग जान जोखिम में डालकर रेलवे पटरी आर पार करते हैं। भागलपुर प्रमंडल का एक उत्कृष्ट शैक्षणिक संस्थान दीक्षा इंटरनेशनल स्कूल। दीक्षा इंटरनेशनल स्कूल affiliated to CBSE New Delhi, nursery to 10+2 co-ed English medium day cum residential school along with IIT and medical preparation. Deeksha International School, Ibrahimpur, Sabor, Bhagalpur. For any inquiry, please dial 9934855177 or 7739557459. नवगछिया की सुप्रसिद्ध फर्नीचर दुकान मां अम्बे फर्नीचर सिंधिया मकनपुर लालजी मध्य विद्यालय के सामने एवं तेतरी दुर्गा स्थान के सामने, जहां उपलब्ध है एक से बढ़कर एक पलंग, दीवान, टेबल, कुर्सी सहित फर्नीचर के सभी सामान। साथ ही किस्तों पर भी फर्नीचर उपलब्ध हैं। संपर्क करें गौतम चौधरी, मां अम्बे फर्नीचर, नवगछिया। आवासीय ज्ञानदीप विद्यालय अत्याधुनिक शिक्षण प्रणाली के तहत अवेलेबल है। आपके आवासीय ज्ञानदीप विद्यालय में 1 से लेकर क्लास 8 तक के लिए कंप्यूटर क्लास की व्यवस्था, साथ ही हॉस्टल फैसिलिटी बेहद ही उत्कृष्ट है। आवासीय ज्ञानदीप विद्यालय, नया टोला, नवगछिया। नवगछिया में पहली बार 8वीं, 9वीं एवं 10वीं की कक्षा, वो भी स्मार्ट क्लास के साथ, ताकि आपके बच्चे सीखे सजीव चित्रण देखकर। संपर्क करें नर्चर क्लासेस, क्रेडल पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट, थाना रोड, नवगछिया। अभिभावक से विशेष आग्रह, कृपया नामांकन के पूर्व केंद्र का निरीक्षण जरूर करें, ताकि आपका विश्वास ही हमारा सफल योगदान हो। संपर्क करें अमित कुमार, संचालक, नर्चर क्लासेस एवं क्रेडल पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट, थाना रोड, नवगछिया। उत्तर बिहार का गौरव कौशल केमिस्ट्री क्लासेस 11वीं एवं 12वीं के लिए केमिस्ट्री विषय के लिए नवगछिया का सुप्रसिद्ध कोचिंग इंस्टीट्यूट। 11वीं एवं 12वीं के लिए नवगछिया का एक सर्वश्रेष्ठ इंस्टीट्यूट। यहाँ अंग्रेजी एवं हिंदी माध्यम में होती है पढ़ाई। इंस्टीट्यूट दैट ऑलवेज थिंक्स अबाउट योर गोल। संपर्क करें कौशल सर 8298 59 20 36।